अभी थोड़ी देर पहले जैसे लगभग 2 घंटे के आसपास हो गए हैं। यहाँ से सेकंड फ्लोर जैसे सेकंड स्टॉक पड़ता है, बीच में से आग निकली है। ये बोल रहे हैं किसी की शरारत है या किसी का कुछ है, ये नहीं पता चले अभी तक। सिक्योरिटी वाले बोल रहे हैं हमको नहीं पता, वो बोल रहे हैं हमको नहीं पता। अगर कोई किसान या ऐसे आग लगा देता तो यहाँ पे सारा प्रशासन आ जाता है, सारा वो आ जाता, बोलते इसका धुआं दिल्ली चला गया है। अब ये प्रदूषण कहाँ जा रहा है? इतना स्टॉक, कितने किलो का स्टॉक होगा आप ये देख सकते हो। शराब की फैक्ट्री का स्टॉक है ये सारा? शराब की फैक्ट्री का स्टॉक है। हादसे तो हर रोज हो रहे हैं यहाँ पर। कभी ट्रैक्टर ट्राली चल रहा है, कभी स्टॉक चल रहा है, कोई सिक्योरिटी नहीं है यहाँ पर। किस चीज़ का स्टॉक है ये? ये शराब की फैक्ट्री का स्टॉक है जी। ये प्रदेश सरकार, केंद्र सरकार की पूरी असफलता है। ये लोग हर बार, वो पहली बार ये समस्या नहीं आ रही, कोई ऐसी बीमारी नहीं जो पहली बार मिली हो। सुप्रीम कोर्ट तक दखल दे चुका है, हाई कोर्ट ने कई बार कहा, लेकिन दिल्ली की जनता और स्वास्थ्य के साथ हमेशा खिलवाड़ होता है। जो प्रबंध कहे जाते हैं, फायदे होते हैं, निर्देश होते हैं, उनका पालन कभी नहीं होता।